Welcome to Concept Classroom. Learn by visualizing the concepts. Chapter 4 Structure of the Atom Part 6 How are electrons distributed in different orbits? In previous video, we have discussed about these subatomic particles, that was neutrons. Now, we have studied about three main subatomic particles which are present inside the atoms, that are electrons, protons and neutrons. And we also know that neutrons and protons are present inside the nucleus. But do we know how electrons are arranged in different orbits? Today we are going to learn about that only. The distribution of electrons into different orbits of an atom was suggested by Bohr and Bury. किस तरीके से electrons distributed हैं different orbits में? हमारी orbits कैसे represent करते हैं? K, L, M, N and so on. Or they are also represented by numbers, that is 1, 2, 3, 4 and so on. उसको suggest करने वाले जो scientists थे, they were Bohr and Bury. The rules which are to be followed for writing the number of electrons in different energy levels or shells are as follows. अब हम rules देखते हैं क्या-क्या rules apply होंगे electrons के distribution के लिए. The maximum number of electrons present in a shell is given by the formula 2n square. एक maximum number of electrons ही हम किसी भी shell में fill कर सकते हैं. वो limit exceed नहीं कर सकते. और उसके लिए जो फॉर्मूला यूज होगा उस मैक्सिमम नंबर को कैलकुलेट करने के लिए दैट इज 2n स्क्वायर वेयर n इज द ऑर्बिट नंबर कौन सी ऑर्बिट है या फिर एनर्जी लेवल्स भी हमने बोलते हैं दैट इज 1 2 3 4 वो n है वी कैन टेक सम एग्जांपल्स हियर आर एग्जांपल फर्स्ट सपोज k शेल है हमारा सबसे फर्स्ट शेल होता है वो उसकी ऑर्बिट नंबर होगा 1 क्योंकि एनर्जी लेवल इंडेक्स हमारा 1 होता है k शेल का So, n की जगह हम पुट कर देंगे orbit number that is 1. So, 2 bracket में 1 का whole square. That is 2 into 1. And so, the maximum number of electrons which can be filled in K shell is 2. Then another is L shell. K के बाद L shell आता है. उसमें number of orbits is 2. Energy level 2 हो जाता है उसका. तो n की जगह 2 आ जाएगा. So, 2. Into 2 ka square that is 2 into 4 so the maximum number of electrons that can be filled in L shell is 8 same as with M maximum number is 18 because here 3 aage hamara energy level so 3 ka square 9 2 into 9 18 then so on for N32 in this way we can fill the electrons in the given shell by this formula Second rule is the maximum number of electrons that can be accommodated in outermost orbit is 8. जो भी हमारी outermost orbit होगी, उसमें हम एक maximum number of electrons ही fill कर सकते हैं, जो है 8 है. Capacity तो जो shell की हो सकती है, वो ज़्यादा हो सकती है. पर अगर वो outermost बन गया, तो सिर्फ हम उसमें 8 ही fill कर सकते हैं. We can take an example here. K, L, M, N shells are here. K की maximum capacity होती है 2. तो 2 full कर दिए. Then L की 8. अभी हमने देखा था. M की 18 होती है. And N की 32 होती है. पर हमने यहाँ 8 ही क्यों लिखा? 32 भी तो लिख सकते थे हम यहाँ. हमने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि अगर हम यहाँ 32 लिख देते, तो 32 हमारा outermost shell हो जाता. And हमें यहाँ तक 4 ही shells चाहिए, 4 orbits चाहिए. तो outermost orbit कौन सी जाती? N वाली और N 32 हो जाता. जबकि हमने second rule के हिसाब से पढ़ा, maximum जो electrons हम accommodate कर सकते हैं outermost orbit में वो है 8. That's why हमें यहाँ 8 लिखना पड़ा. इसकी capacity तो ज़्यादा की थी, but we have to write here 8 because of our rule number second. Third rule is electrons are not accommodated in a given shell unless the inner shells are filled. इलेक्ट्रॉन्स बाहर के शेल में तब तक फिल नहीं कर सकते जब तक कि हमारे अंदर वाले शेल्स ये ऑर्बिट्स फिल नहीं है द शेल्स आर फिल्ड इन अ स्टेप वाइज मैनर सबसे पहले तो न्यूक्लियस ही होता है फिर के
पोजीशन में फिल होगा, देन एल, देन एम एंड देन एन एंड सो ऑन. इस अगर थ्री है तो पहले के से शुरू करेंगे, फिर एल, फिर एम. सो दे आर ओनली फिल्ड इन अ स्टेप वाइज मैनर. लेट अस ट्राई एटॉमिक स्ट्रक्चर्स ऑफ फ्यू एलिमेंट्स. कुछ एलिमेंट्स का एटॉमिक स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं तो हमारा कॉन्सेप्ट और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा. विल टेक द एग्जाम्पल ऑफ हाइड्रोजन एलिमेंट. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन हाइड्रोजन इज 1. अब उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा तीनों रूल्स के हिसाब से. फर्स्ट शेल में हम 2 फिल करते हैं, पर यहाँ पे तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स ही सिर्फ 1 है, तो सिंपली 1 डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे क्योंकि मैक्सिमम है ना, तो उससे कम भी हो सकता है, तो 1 है. तो सिंपली के शेल में हम 1 इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट कर देंगे. सिंपल. देन सेकेंड इज हीलियम. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन हीलियम इज 2, और के शेल में मैक्सिमम कितने आ सकते हैं 2, तो डिस्ट्रीब्यूशन विल सिंपली बी 2 और के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स कैन बी एकोमोडेटेड. ऑक्सीजन. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन ऑक्सीजन आर 8. 8 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है. अब पहले शेल में, के शेल में वी कैन फिल 2, मैक्सिमम 2 है. 2 फिल करने के बाद हमारे पास 6 इलेक्ट्रॉन्स रह जाते हैं. सेकेंड की कैपेसिटी कितनी होती है, 6, 8 होती है, पर हम 6 आराम से फिल कर सकते हैं उसमें. सो इन दिस वे ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स कैन बी फिल्ड. फर्स्ट शेल जो होगा के शेल, उसमें 2, एंड इन एल शेल 6 इलेक्ट्रॉन्स कैन बी फिल्ड. नेक्स्ट इज सल्फर. सल्फर के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो प्रेजेंट होते हैं दैट इज 16. अब उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे होगी, 3 हम ब्लॉक्स बना लेंगे. पहले में हम फिल कर सकते हैं 2, 2 फिल करने के बाद कितने बचे, 14. अब सेकेंड की मैक्सिमम होती है 8, हमने यहाँ 8 फिल कर दिया. अब कितने बचे, 6. अब यहाँ हम सिंपली 6 कर देंगे क्योंकि थर्ड वाले की तो 18 होती है और ये आउटर मोस्ट है तो 8 से ज्यादा नहीं हो सकती, इसलिए हमने 6 लिख दी. सो इन फर्स्ट शेल 2 इलेक्ट्रॉन्स, इन एल 8 इलेक्ट्रॉन्स एंड इन एम 6 इलेक्ट्रॉन्स कैन बी फिल्ड. देन नेक्स्ट इज कैल्शियम. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट आर 20. अब उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत इजी है, बिल्कुल टफ नहीं है. हम ऐसे 4 फिलअप्स बना लेंगे. फर्स्ट की मैक्सिमम होती है 2, सेकेंड की मैक्सिमम होती है 8. अब थर्ड में 18 आ सकते हैं. अब हमारे पे 8 और 2 तो हमने फिल कर दिए, 10 फिल कर दिए. अब 10 इलेक्ट्रॉन्स रिमेनिंग है. अब हम यहाँ चाहें तो यहाँ 10 लिख सकते हैं. अब 10 लिखते ही हमारी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो पूरी हो जाएगी, लेकिन आउटरमोस्ट शेल हो जाएगा 10 फिल करते, उसके बाद तो कोई जगह नहीं बचेगी. और जबकि हमारे मैक्सिमम हमने थर्ड रूल में देखा, तो सेकेंड रूल में देखा था मैक्सिमम 8 ही फिल हो सकते हैं सिर्फ, तो 10 नहीं होंगे, यहाँ पे हम 8 ही लिखेंगे. तो 288 दैट इज 18, 2 बच के, ये अब हमारा लास्ट शेल हो गया. लास्ट शेल में मैक्सिमम 8 हो सकते हैं, तो हमारे यहाँ 2 ही है, तो हम सारी कंडीशंस को फुलफिल कर रहे हैं. एंड इन द सेम वे हम बाकी एलिमेंट्स की भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अब आराम से लिख सकते हैं. सो के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड, इन एल शेल 8, देन इन एम शेल 8 एंड इन एल शेल 2. इन दिस वे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स कैन बी रिटन वेरी इजीली. नाउ इट्स टाइम फॉर एनसीईआरटी क्वेश्चंस. सो द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन इज राइट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन कार्बन एंड सोडियम एटम्स. उसके लिए हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अच्छे से याद होने चाहिए. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन कार्बन इज 6, तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, 2 फर्स्ट में आ सकते हैं और सेकेंड में क्या आएंगे, एल शेल में 4, क्योंकि मैक्सिमम तो 8 आ सकते हैं लेकिन हमारे रिमेनिंग सिर्फ 4 है, दैट्स व्हाई हियर 4 विल कम. द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन सोडियम एटम इज 11, तो पहले शेल में 2 मैक्सिमम होते हैं, 8, 10 फिल हो चुके हैं, 1 रिमेनिंग है, वो हमारे थर्ड शेल में आ जाएगा. सो इन दिस वे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैन बी डन. इफ के एंड एल शेल्स ऑफ एन एटम आर फुल, मींस के शेल भी मैक्सिमम है उसमें भी इलेक्ट्रॉन्स एंड एल शेल में भी, देन व्हाट वुड बी द टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द एटम. ये क्वेश्चन आपको आराम से आ गया होगा. के
shell have the capacity to hold 2 electrons, maximum 2 electrons hold कर सकता है K shell, और L shell की capacity होती है 1 electron, 8 electrons की. Hence, when both the shells are full, the total number of electrons present in the atom would be 2 plus 8, total electrons will be 10. I hope electronic configuration or how the electrons are distributed in different orbits must be clear to you. If you have any query in any part, you can comment in comment section. Thanks for watching. Like, share and subscribe the channel and press the bell icon for the latest videos.